अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हमारे पास इंग्लैंड लाट में माइक्रो ओवन आ गया है और ये मॉड पिरेचर कंपनी और ये 800 वाट के बहुत अच्छे बहुत मजबूत क्वालिटी और 10 बाई 10 कंडीशन में। इसके जो है ऊपर ये टॉप आप देख सकते हैं, बिल्कुल ऑन स्क्रीन चीज़ टॉप इसका। और इसका अंदर कंडीशन चेक कर ले, बिल्कुल 10 बाई 10 कंडीशन, बिल्कुल साफ सुथरा पीस है। और ये डब्बे पे के इसके साथ डब्बा भी है और ये 20 लीटर की मैन्युफैक्चर कंपनी है और बहुत अच्छी बहुत मजबूत क्वालिटी। इसका जो है ये सारा एक्सेसरीज़ भी अवेलेबल है, कंप्लीट सामान इसके पास है। और इसकी जो है ये कैटलॉग भी है। तो किसी की चाहिए हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है 0333 72 72 390 और दूसरा व्हाट्सअप नंबर है 0300 588 29 20। और हमारा शॉप की एड्रेस है पेशावर कारखानों बाज़ार, पिरानो मार्केट, न्यू बी ब्लॉक, जावेजान इलेक्ट्रॉनिक्स। और इंशाल्लाह चीज़ बिल्कुल साफ़ सुथरा पीस मिलेगा। और ये ओरिजिनल चीज़ है और ये 3 प्लग है, ओरिजिनल इंग्लैंड का लाट है और ये सारे यूज्ड में आते हैं लेकिन 10 बाई 10 कंडीशन में। इसकी जो है ये आउटसाइड कंडीशन आप चेक कर सकते हैं। थैंक यू।